बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के फजल करम और शुक्र से किचन का आगाज़ कर रही हूँ। मैं ठीक हूँ, आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी सामान में रखे। आज मैं देसी करीमी चिकन बना रही हूँ। ये मैंने ऐड रखा है, इसमें गरम मसाला डाला है, लहसुन अदरक काट के डाली है। अल्लाह ताला आप सबको, जिन बच्चों ने इम्तिहान दिए हुए हैं, जिन्होंने देने, अल्लाह ताला सबको कामयाबियाँ दे। आमीन सुम्मा आमीन। आधा किलो मैंने हड्डी वाला चिकन लिया। ये लहसुन अदरक ये ब्राउन हो गया। ये चिकन मैंने डाल दिया। अब इसका कलर तब्दील होने तक अच्छी तरह भूनेंगे। जब इसका कलर तब्दील हो जाएगा तब इसमें बाकी मसाले डालेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह कलर इसका तब्दील हो गया। अब इसको पानी खुश्क होने तक अच्छी तरह भूनेंगे। ये देसी तरीके से हम तो इस तरह बनाते हैं। कमेंट में ज़रूर बताना कि आप लोग करीमी बोटी किस तरह बनाते हैं। ये पानी इसका खुश्क हो गया। पानी इसका खुश्क हो गया। मुझे बहुत ही नज़ला ज़ुकाम लगा हुआ है, इसलिए आवाज़ मेरी बहुत भारी है। सर्दियों का मौसम है ना। अब इसमें नमक डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाह। तरफ मेरा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया क्योंकि मिर्चें डाली है वो जल्दी जल जाती है, इसलिए थोड़ा सा पानी डाल दें। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करो और लाइक ज़रूर किया करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसमें करीम डालेंगे। इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे।
कर दिया है। ऐसा ऐसा एक क्रीम अच्छी तरह मिक्स हो गई है। अब इसे अच्छी तरह 10 मिनट भूनेंगे। इस क्रीम को अच्छी तरह खुशक कर लूँगी, अच्छी तरह भून लूँगी। अल्हम्दुलिल्लाह ये अच्छी तरह भून कर लिया है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब इसके ऊपर दूध से बनी हुई घर की मलाई डालूंगी। ये मलाई मैंने डाल दी है। अब इसे थोड़ा सा पानी डाल के अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह करीमी चिकन तैयार है। इतनी अच्छी खुशबू आ रही है। अल्हम्दुलिल्लाह ये तैयार हो गया। करीमी चिकन तैयार। अल्हम्दुलिल्लाह करीमी चिकन तैयार हो गया। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर किया करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, प्लीज़ ज़रूर करें। अल्लाह ताला आपका हामी नासिर, अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। आमीन सुम्मा आमीन।